हेलो दोस्त। अभी आपने टाइपिंग टेस्ट देखा, रोज कर भी रहे होंगे और सोशल मीडिया भी देख रहे होंगे। आपको क्या लगता है, एनटीपीसी में टाइपिंग टेस्ट के साथ जो भी किया जा रहा है सोशल मीडिया में सही है? टाइपिंग टेस्ट में हर किसी को फेल दिखाया जा रहा है, यानी 30 वर्ड पर मिनट नहीं आ रहा है। कुछ लोगों का आ भी रहा है 35-40, और वो 40 आ रहा है किस तरीके से आ रहा है, सही तरीके से या गलत तरीके से? बहुत सारे इशू है, इसके बारे में में बात करेंगे। और साथ में ये बात करेंगे हाउ टू कैलकुलेट WPM, वर्ड्स पर मिनट, जिसके सबका इंतज़ार है कि हिंदी में 25 हो जाए, इंग्लिश में 30 हो जाए या इससे ऊपर हो जाए। मिस्टेक, फुल मिस्टेक के बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, ये वीडियो तीसरा है। और आरआरबी एनटीपीसी के भी में जाएंगे तो आपको ये सारा डिटेल मिल जाएगा। और साथ में इन वीडियो का जितने भी टाइपिंग टेस्ट का है, नीचे में मैं एक डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से आप तीनों वीडियो देख सकते हैं एक साथ। लेकिन इससे बड़ी सवाल, सबसे बड़ी चीज सवाल यहाँ ये उठ रहा है कि जो स्पीड फार्मूला है, इसको कहीं मैनिपुलेट तो नहीं किया जा रहा है, गलत तरीके से समझाया तो नहीं जा रहा है, या वेबसाइट के अंदर क्या हो रहा है किसी को नहीं पता। तो शुरू में मॉक टेस्ट आया था, और मॉक टेस्ट देना जरूरी है, मैं नहीं कहता कि जरूरी नहीं है, लेकिन मॉक टेस्ट पे पूरी तरह से डिपेंड हो जाना अपने आप को फेल करने के बराबर है। मॉक टेस्ट आपको टाइम मैनेज के लिए कर सकते हैं, प्रश्न के पैटर्न जानने के लिए कर सकते हैं, आप एग्जाम के लिए प्रिपेयरनेस यानी रेडी होने के लिए कर सकते हैं, अपने हड़बड़ाहट को कम करने के लिए कर सकते हैं। लेकिन कह दे कि मॉक टेस्ट में आया है वही क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा, ये कभी पॉसिबल नहीं है। अभी आप जो टाइपिंग कर रहे हैं वही वैसा ही वर्ड आएगा, पैराग्राफ में लिखा हुआ कोई कंफर्म नहीं है। इसलिए ध्यान दीजिए, आपको जेन्युइन चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। और जेन्युइन चीज़ क्या है, आपकी अंगुलियां और आपके साथ जो कीबोर्ड है वो, आपको फॉन्ट पता होना चाहिए, आपको कीबोर्ड के बारे में फेमिलियर होना चाहिए, और आपकी हाथें सही डायरेक्शन में चलनी चाहिए, लेफ्ट राइट दोनों। बस आपकी टाइपिंग टेस्ट निकल जाएगी। यहाँ वर्ड पर मिनट की बात, कैलकुलेशन में कहाँ कहाँ मिस्टेक हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, कोई चीज़ होता है तो ऑफिशियल दिखाना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले मैंने वेबसाइट पे 2-3 चीज़ें हमने डिटेल डाल दिया था आपको, बहुत दिन, आज से नहीं, आज से बहुत पहले, जिसके लिए आपको यहाँ थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा। यहाँ पे वेबसाइट के मेन पेज है www.railwaylifehelp.com में, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट का डिटेल हमने डाल दिया था, सारा डिटेल था, और इंस्ट्रक्शन भी टाइपिंग टेस्ट के लिए कौन सा हाफ मिस्टेक है, कौन सा फुल मिस्टेक है, दोनों के बारे में मैंने यहाँ पे डिटेल आपको दे दिया था। तो उम्मीद करते हैं कि जब ये वेबसाइट पे आएंगे तो ये आपके पास डॉक्यूमेंट होगा, क्योंकि मैं ये 2-3 बार आपको बता चुका हूँ। लेकिन इसमें देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि टाइपिंग टेस्ट के इंस्ट्रक्शन में क्या लिखा हुआ है, पैराग्राफ आप कितनी टाइप कर लें। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों को मिस्टेक से है। हाफ मिस्टेक तो क्लियर आइडेंटिफाई है कि हाफ मिस्टेक क्या होगा। हाफ मिस्टेक वैसे मिस्टेक को कहा जाता है जिससे पूरी तरह से मीनिंग बदल नहीं रहा है वर्ड को, वैसे हाफ मिस्टेक में कहा जाएगा। और 2 हाफ मिस्टेक बना के 1 मिस्टेक हो जाएगा। 5% मिस्टेक आपको इग्नोर भी करने की बात किया गया है। लेकिन कैलकुलेशन कैसे हो, एक वर्ड में 5 वर्ड होगा, स्पेस के इंक्लूड करके, ये भी क्लियर है। यानी आपकी जो स्ट्रोक होनी चाहिए 10 मिनट में 1500 प्लस होनी चाहिए, जो हो सकता है, कोई बड़ा गड़बड़ नहीं है। लेकिन लोगों का कैलकुलेशन कहाँ से हो रहा है, गड़बड़ हो रहा है यहाँ से, इस फॉर्मूला से, नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइपेड माइनस मिस्टेक गुना 10 डिवाइडेड बाई टाइम। ये सब जगह यही फॉर्मूला यूज होता है, और ये आरआरबी के वेबसाइट पे ऑफिशियल दिया हुआ है, कोई ऐसा नहीं है कि ये अनऑफिशियल है। लेकिन इसका प्रयोग कैसे किया जा रहा है कैलकुलेशन में, इसको देखिए। मैं 3 एग्जाम्पल दिलाऊंगा और तीनों एग्जाम्पल से समझेंगे कि कैसे यहाँ पे मिस्टेक हो रही है, यानी सोशल मीडिया में कैसे पास को फेल किया जा सकता है और फेल को पास किया जा सकता है। तो चलिए आइए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। एक मैं फार्मूला तो आपको पता ही हो गया, फार्मूला के लिए हम यहाँ पे भी ले लिए है, लिखने के लिए आपको समझ में आए। आपका पैराग्राफ कितने का रहेगा आपको पता है, 300 वर्ड का रहेगा। वर्ड की बात हो रही है, ये वर्ड जिसको बोलते हैं वर्ड्स, ये 300 वर्ड है। स्टॉक इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा 5 से, 1500 स्टॉक रहेगा। 1 मिनट, आपके 10 मिनट का है तो 300 रहेगा, आपका 10 मिनट का टेस्ट है। तो यहाँ पे 15 को 30 को 10 से करेंगे यानी 3000 स्टॉक रहेगा।
अब इसको देखिए कैसे कैलकुलेशन हम 3 मेथड से करते हैं। पहला मेथड मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ आप ही के सामने। एक कैंडिडेट का एरर 15 वर्ड का है, या इसको सीधे सीधे कह सकते हैं 15 को वर्ड को अगर 5 से मल्टीप्लाई करिएगा तो 25 स्ट्रोक का हो, यही होगा ना। एक वर्ड 75 हो जाएगा। दूसरे कैंडिडेट का कोई और स्कोर हो सकता है, किसी का 5 वर्ड हो सकता है, किसी का 2 वर्ड हो सकता है, या कुछ भी हो सकता है, अलग अलग कंडीशन होगी। लेकिन तीनों को कैलकुलेशन करने का अलग अलग तरीका क्या है। एक कैंडिडेट ने देखिए कितने मिस्टेक की है, तो हमने शुरू में कहा कि 15 मिस्टेक की है 15 वर्ड में। इसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इस फार्मूला में रख के। तो एक कॉमन सा आदमी जो इसको फार्मूला में रखेगा उतने जितना टाइप वर्ड किया, टाइप वर्ड क्या है यानी उसने कितना किया वर्ड 300 पूरे के पूरे टाइप कर दिए। नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइप कर रहा है, उसमें मिस्टेक भी काउंट है, नन मिस्टेक भी काउंट है। 300 लिख दिया, उसके माइनस में ब्रैकेट में लिखा नेट मिस्टेक। तो नेट मिस्टेक में देखिए यहाँ पे लिया हुआ है 15 वर्ड, ध्यान दीजिएगा। और 15 वर्ड के बदले कितना बोला है आरआरबी ने 5% एलाउ है कि आप गलती कर सकते हैं। तो 300 वर्ड का 15 यहाँ पे क्या होता है 300 का, ध्यान दीजिएगा 300 का 5% अगर कहे तो कितना होगा 300 वर्ड का 5%, 100 में 5 तो 300 में 15, यानी 15 के 15 वर्ड उसके इग्नोर हो गए। यहाँ पे क्या आएगा नेट मिस्टेक 0 गुना 10 डिवाइडेड बाई 10, यानी बिना गलती के कोई टाइप कर दिया तो उसका कैलकुलेशन क्या हो जाएगा पूरा हो जाएगा, यानी 30 वर्ड पर मिनट हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, लोग कहते हैं कि दोबारा टाइप नहीं करूँगा। अगर आपके 15 से ज़्यादा मिस्टेक हो गए और 300 वर्ड आपने टाइप किया, यानी 3000 वर्ड 3000 स्ट्रोक आपने टाइप किया और आपके 15 से ज़्यादा मिस्टेक हो गए, तब क्या ब्लंडर होगी। अब यहाँ पे हम दिखाने वाले हैं दूसरे एग्जाम्पल में। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं कि आपकी मिस्टेक हो गई 19 वर्ड का, 19 ले लेते हैं। 19 वर्ड का मिस्टेक हमने ले लिया। 15 वर्ड कह रहा है आरआरबी कि ये वर्ड आपको इग्नोर कर देंगे फार्मूला के हिसाब से, तो 19 में से 15 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा आपका 4 वर्ड मिस्टेक है, आपने टाइप ही किया है 300 वर्ड, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा इसको यहाँ देखिएगा थोड़ा सा, और एक लास्ट में मिस्टेक जो हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ पे लोग जो वेबसाइट पे कर रहे हैं वहाँ पे आपके टोटल वर्ड तो टाइप 300 ही किए हैं, ये 4 वर्ड यहाँ पे आ जाएगा नेट वर्ड मिस्टेक गुना 10 और डिवाइडेड बाई 10 मिनट का टाइम आपका है। तो यहाँ 4 गुना 10 गुना कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा। यानी यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ सीधा सीधा यहाँ पे ये वर्ड 40 है और यहाँ 300 है, यानी 260 डिवाइडेड बाई 10, और आपकी मिस्टेक कितनी हो गई यहाँ से ध्यान से देखिएगा। मिस्टेक हो गई आपकी, मिस्टेक नहीं स्पीड हो गई आपकी 26 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में है, तो आप फेल हैं इंग्लिश वर्जन में। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि 4 आपकी मिस्टेक है, आप फेल नहीं हैं। कैसे, तो यही तो है लॉजिक सोशल मीडिया का रियल में। चाहे आप चैनल को सब्सक्राइब करें या न करें, हमारा काम है आपको सही चीज़ बताना। और हमने कोशिश भी यही किया है कि सोशल मीडिया वगैरह से आप थोड़ा सा परहेज करें। इन फार्मूलों को हम दूसरे तरीके से आपको ऑफिशियल दिखा रहे हैं। तीसरी फार्मूला और भी कोई हो सकता है, तो यहाँ पे तीसरी फार्मूला की बात करने से पहले हमें ये दिखाना पड़ेगा कि ये 19 वर्ड कोई टाइप करता है मिस्टेक के रूप में, और वो फेल कैसे होगा और कैसे नहीं होगा, यही है ना। तो कई जगह वेबसाइट पे जो हमने अभी बताया, जो फार्मूला बताया था, फार्मूला के हिसाब से अगर देखें तो दूसरे फार्मूला में 19 माइनस हम जो कर रहे हैं 15% निकाल रहे हैं, इसको नहीं डाल के डायरेक्ट इन्होंने क्या कर दिया है आपकी 19 को कर दिया है फार्मूला में, यानी टोटल वर्ड को लगा के और इसको करके, यानी कैंडिडेट का अगर मान लीजिए कि ये 19 था तो पता चल जाएगा। कैंडिडेट बहुत कम एरर कर रहा है, 2
5 कर रहा है, 6 कर रहा है, 8 कर रहा है, ऐसे कैंडिडेटों को क्या कर रहा जा रहा है जिनका वर्ड 1500 ऐसा 1500 हो रहा है। 1500 को डिवाइड कर देते हैं 5 में वर्ड में डिवाइड कैसे करते हैं, फार्मूला नहीं दिखता। तो यहाँ पे आपका 300 हो गया, 300 माइनस यहाँ पे अगर एक है मिस्टेक 5 गुना 4 5 गुना 10 सॉरी और डिवाइडेड में 10 यानी 300 माइनस 50 डिवाइडेड बाई 10 यानी 25 वर्ड पर मिनट हो रहा है। कोई कैंडिडेट यही जहाँ पे 4 मिस्टेक किया, आप मान लीजिए यहाँ पे 5 मिस्टेक किया और उसने 2000 स्ट्रोक कर दिया, ध्यान दीजिएगा, तब क्या हो रहा है उस कैंडिडेट के साथ 2000 वर्ड को अगर 2000 वर्ड नहीं सॉरी स्ट्रोक 2000 स्ट्रोक कर दिया यानी जितना करना है उससे ज़्यादा कर दिया और दूसरे ज़्यादा कर दिया तो उसको तो बेनिफिट मिलना चाहिए। तो ये हो गया 400 वर्ड पर मिनट माइनस 5 इंटू यहाँ पे 4 ऐसे और डिवाइडेड बाई यहाँ पे 10 यानी 5 का 20 होता है, 20 दूना वे यहाँ से 20 घटा देंगे तो 380 डिवाइडेड बाई 10 हो जाएगा यानी 38 वर्ड पर मिनट हो जा रहा है कैलकुलेशन में। लेकिन कैंडिडेट का यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो दिखाया जा रहा है वेबसाइट पे वो पूरी तरह से कहाँ कहाँ गलती हो रही है उसको देखने की ज़रूरत है। एक तो नेट वर्ड मिस्टेक का कैलकुलेशन गलत कर रहे हैं यानी उसको अलग से कैलकुलेट नहीं करके उसी में मिक्स कर रहे हैं। दूसरा कहाँ गलती हो रही है, नेट मिस्टेक को कैलकुलेशन में मिस्टेक को किस तरीके से कैलकुलेट किया जा रहा है ये भी सही से नहीं हो रहा है और सही से नहीं हो रहा है उसके कारण से भी अंतर पड़ रहा है। तो अब चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे कि कैसे काउंट कर रहा है। इसके बाद मैं अपना निष्कर्ष थोड़ा सा छोटा सा निष्कर्ष दूंगा कि करना क्या है और जो मैंने पहले भी बोल चुका हूँ, जो चैनल पे होंगे उन्हें पता होगा। तो ये है देखिए, एक आपकी 2003/12 का इंस्ट्रक्शन था 6/1/2014 का, मैं वेबसाइट से निकाल के लाया हूँ। इसमें सारी चीज़ें को हम यूज नहीं करेंगे, हम यूज करेंगे इस वाले फार्मूला का। देखिए सबसे बड़ी चीज़ है यहाँ इन्होंने 1600 वर्ड पर मिनट इन्होंने 1600 स्ट्रोक टाइप किया, स्ट्रोक को कन्वर्ट कर दिया स्पीड में 5 से डिवाइड कर दिया 320 हो गया। और इसमें देखिए अगर इन्होंने 1600 पूरा किया है ना तो 1600 में देखिए स्पेस वगैरह सब काउंट हो रहा है क्योंकि इन्होंने डिवाइड केवल 5 से किया है यानी स्पेस को वैल्यू नहीं दिया है। स्ट्रोक मतलब कुछ भी होता है, आपका बटन एक दब गया, ऐसे ऐसे बटन आप कोई दबा दिए, ए दबा दिए, बी दबा दिए, सी दबा दिए, ये एक स्ट्रोक होता है। यहाँ पे इस कैलकुलेशन में एकदम डायरेक्ट दिख रहा है। ये भी एक वेबसाइट पे मिस्टेक हो रहा है लोगों से कि एक स्ट्रोक यानी स्पेस को भी काउंट कर दिया जा रहा है, जैसा कि एसएससी वगैरह या कोई और एग्जाम में स्पेस को भी यानी 5 स्ट्रोक प्लस स्पेस को भी काउंट किया जा सकता है। जैसे मैं लिखूं एक बार, यहाँ ध्यान दीजिएगा, मोहन, उसके बाद हमें सोहन लिखना है तो एक यहाँ जगह देंगे तभी तो सोहन लिखेंगे। यहाँ पे स्पेस यानी हम इंग्लिश वाले बटन वाला स्पेस को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे स्पेस मिलेगा, यानी इनको मिला के एक वर्ड लिया जाता है कई जगह, और कई जगह उसके साथ कोमा लगती है उसको लिया जाता है। लेकिन रेलवे का फॉर्मूला यहाँ कह रहा है कि आपने 2 बटन दबा दिया, जितनी बार इसको प्रेस कर दिया एक बटन को वो आपका एक स्ट्रोक माना जा रहा है। सिंपल सा यहाँ फॉर्मूला दिख रहा है, वहां से डिवाइड कर दे रहा है 5 से, और 5 से डिवाइड कर दिया तो 320 हो गया, और 320 हो गया तो इसको आपको आगे के टर्म में ले जाना है कैलकुलेट करने के लिए। तो यहाँ पे आगे के मिस्टेक कितना किया कैंडिडेट ने, 19 किया, और इसके बाद मिस्टेक को भूला कितना देना है, 5%, यानी इन्होंने कैंडिडेट ने 320 वर्ड टाइप किया, 320 का 5% यानी 16 हो गया, और इन्होंने एरर नेट एरर में निकाल लिया, यानी जो हम छोड़ सकते थे और जितना कैंडिडेट ने किया यानी एरर 3 हो गया। यहाँ पे देखेंगे तो 320 माइनस 3 गुना 10 डिवाइडेड बाई 10 यहाँ नीचे किया है, हालांकि हमें यही कर सकते थे, डिवाइडेड बाई 10 करेंगे तो 29 वर्ड पर मिनट है। यानी कैंडिडेट 1600 स्ट्रोक करने के बाद भी यहाँ पे फेल है। किसका कारण क्या है, 19 मिस्टेक, बहुत ज़्यादा मिस्टेक है, यानी 19 वर्ड में मिस्टेक होना बहुत अपने आप में बहुत मायने रखता है। 19 वर्ड मिस्टेक है। अब यहाँ पे मिस्टेक को कम करना, अब इसका रिमेडी क्या है, आपको लगेगा कि सोशल मीडिया पे चल रहा है ऐसा, इसको हम बचाव कैसे कर सकते हैं। 2 तरीका है। पहला तरीका क्या है, निष्कर्ष भी कर सकते हैं इसका वीडियो का। 2 तरीका है। पहला तरीका आपको क्या है, मिस्टेक को कम से करें,
लेकिन मिस्टेक को कम से कम करने में देखिए गलतियां क्या है, कम से कम करें, लेकिन ये बहुत कठिन काम है। इसके साथ इसका मिस्टेक कम करने का अपने आप में साइड इफेक्ट है। साइड इफेक्ट क्या है मैं बता दूं, थोड़ा सा इसको समझिएगा आप। थोड़ा साइड इफेक्ट क्या है कि जब आप कम मिस्टेक करते हैं, ध्यान दीजिएगा, तो कई लोग क्या होते हैं 300 वर्ड तक पहुंच पाते हैं जो आपके कंप्यूटर पे दिया हुआ है। और 300 वर्ड अगर आपको है, ये क्या है, बाउंड्री लाइन है 30 वर्ड पर मिनट, इससे तो कम होनी नहीं चाहिए। अब इसमें आपने 300 में 15 से जैसे ही ऊपर मिस्टेक हो गया, 15 से 16वां वर्ड मिस्टेक हो गया, आप डिस्क्वालीफाई हो गए। लेकिन 15 से नीचे रह गए तो 300 वर्ड में आप पास हैं। सबसे पहली कंडीशन, हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक को छोड़ दीजिए। हाफ मिस्टेक होगा तो अगर 2 हाफ मिस्टेक को आपको 1 मिस्टेक माना जाएगा। और हाफ मिस्टेक ऐसा होता है, तो लोगों का सवाल था हाफ एरर फुल एरर, हालांकि वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन मैं बता दूं कि एसएससी का है ये कंसेप्ट कि हाफ एरर और फुल एरर किसको माना जाता है। तो स्टाफ सिलेक्शन में देखिए, अगर आपने वर्ड और फिगर को क्या कर दिया, ओमिशन कर दिया, फुल एरर में काउंट होगा। यहाँ देख लीजिए फुल एरर की बात हो रही है। रॉन्ग वर्ड फिगर एक्सेप्ट ट्रांसपोजिशन, ट्रांसपोजिशन आपको नीचे आएगा जो हाफ एरर में काउंट होता है, बाकी सारा आपको रॉन्ग माना जाएगा। फॉर एवरी एडिशनल वर्ड और फिगर नॉट फाउंड इन पैसेज, यानी लिखा हुआ है कैट और कैट के जगह पे लिख दिया कूट, तो ये आपको फुल एरर में जाएगा। उसके बाद आपका है एवरी स्पेलिंग एरर ओमिटेड बाय और ए और रिपीटेशन, एडिशन, ओमिशन सब करते हैं। स्पेलिंग टाइप को स्पेलिंग लिख देते हैं, यानी यहाँ देखिए स्पेलिंग है लिखा हुआ, इसको स्पेलिंग्स लिख देते हैं। स्पेलिंग लिख देंगे, स्पेलिंग लिख देंगे, स्पेलिंग देंगे, ये सब फुल एरर में है। उसके बाद आपका है रिपीटेशन ऑफ वर्ड, एक ही वर्ड को बार बार लिख दिए। एक बार कैट लिखा है फिर कैट को दोबारा आपने लिख दिया स्पेस देके, यानी ये भी गलत है आपके पास। उसके बाद है इनकम्प्लीट वर्ड, हाफ है कोई भी वर्ड को आधा लिख देते हैं, यानी मिस्टेक को लिख दिया आपने मिस्टेक, ई नहीं लिखा, ये फुल एरर में काउंट होगा। तो ये 6 फुल एरर है जिसको फुल एरर आप समझ लेंगे। हाफ एरर क्या है, ये हाफ एरर यहाँ पे दिया हुआ है क्लियर, स्पेसिंग एरर, आपने स्पेस नहीं दिया या स्पेस ज़्यादा दे दिया तो ये आपको हाफ एरर में काउंट होगा। देख लीजिए एग्जाम्पल लिखा हुआ है आई हैव, यानी हैव के बीच में इन्होंने 2 स्पेस दे दिया। आई होप स्पेस नहीं दिया, आई होप लिखना ऐसा था, इसके बीच में एक ही स्पेस होना चाहिए लेकिन लिखा नहीं, इसको हाफ एरर में मान जाएगा। यानी स्पेस बिटवीन वर्ड में अगर ऐसा करेंगे तो आपकी हाफ एरर मारने जाएगी। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, यानी बड़े को छोटा, छोटे को बड़ा लिख देंगे तो आपको हाफ एरर माना जाएगा। जैसे लिखा हुआ है कैट, आपने लिख दिया कैट, तो ये आपकी हाफ एरर में जाएगी। पंक्चुएशन, आपका पंक्चुएशन एरर है, आपका कहीं मार्क दिया हुआ है वो नहीं यूज कर रहे हैं, उसके जगह पे दूसरा यूज कर रहे हैं, कोमा के जगह पे कुछ और यूज कर रहे हैं। डैटी जी को लिखना है डैटी जी तो कुछ और लिख दिए, यहाँ पे डॉट नहीं दिए, सब सारा आपका हाफ एरर में माना जाएगा। ट्रांसपोजिशन जो पहले लिखा हुआ था आई होप के जगह पे होप आई लिख दिए, तभी आपको हाफ एरर माना जाएगा। उसके बाद पैराग्राफ एरर, तो पैराग्राफ एरर में आप जानते ही है कि एक पैराग्राफ खत्म होता है उसके बाद दूसरा पैराग्राफ इंटर करके आप आगे बढ़ते हैं, इसमें भी अगर गलत जगह पे यूज कर रहे हैं तभी आपको माना जाएगा। यानी आपकी 5 हाफ एरर है और 6 फुल एरर है। ये बहुत सारे वेबसाइट इसको यूज नहीं करते, बिना अपने हिसाब से कुछ ना कुछ कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी फुल मिस्टेक को हाफ मिस्टेक में कर दिए, हाफ मिस्टेक को फुल मिस्टेक में कर देंगे। तो ये सोशल मीडिया की कमी है जिसके कारण से आपकी स्कोर गलत आती है। उसके बाद आप कहिएगा कि हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक को कैसे काउंट होगा, रेलवे ने तो दिखाया नहीं, आपने तो एसएससी का दिखा दिया, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का दिखा दिया। तो देखिए हमने तो कोशिश रहता है कि हमेशा सही चीज़ दिखाया जाए। 1 मिनट यहाँ से देख लें, 1 मिनट, हमारे पास डाटा कहाँ है, 1 मिनट में आपके लिए डाटा सारा ला के रखा हूँ, बस इंतज़ार करना है निकालने के लिए। चलिए निकाल लेते हैं यहाँ से। NXA मैं ओपन कर लेता हूँ आपके लिए, एडोब में कर लूँगा और ये है देख लीजिएगा
रेलवे रिक्रूटमेंट सेल इलाहाबाद का। कितना डॉक्यूमेंट आपके लिए इकट्ठा किया हूँ, वीडियो तो लंबा हो रहा है लेकिन डॉक्यूमेंट बहुत इकट्ठा किया हूँ। यहाँ पे देखिए एरर के बारे में इन्होंने क्लियर इंस्ट्रक्शन लिखा है कि किसको गलत माना जाएगा, यानी इसे देख लीजिएगा कहाँ गया जी, यहाँ पे 7 में जो हमने एसएससी से दिखाया बिल्कुल इन्होंने यही लिखा है। स्पेसिंग एरर, पंक्चुएशन एरर, पैराग्राफ एरर, रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, क्रॉविंग, पाइलिंग, ओवर टाइपिंग एरर, ट्रांसपोजिशन एरर, यह साइलेबिफिकेशन एरर, क्या है जी, हाँ सिलेबिफिकेशन एरर है। और आपकी बाद में है फॉल्टी ऑपरेटर, ऑपरेशन के बारे में वहाँ भी बात किया था, इसको लिखेंगे विल बी ट्रीटेड मिस्टेक। अब यहाँ पे हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक की बात नहीं किया था, यहाँ एकल मिस्टेक का बात किया था। अब इसमें से एसएससी ने क्या कर दिया है, उसी को स्पेसिफाइड कर दिया कि कौन सा आपका फुल मिस्टेक है, कौन सा हाफ मिस्टेक है। एक बार मैं एसएससी वाला खोल देता हूँ, लेटेस्ट न्यूज वाला, तो यहाँ इन्होंने इसको स्पेसिफाइड कर दिया कि इसमें से जो मिस्टेक होगा वो आपकी ऊपर वाले फुल मिस्टेक में और नीचे वाले हाफ मिस्टेक में। यानी अगर कहें, मैं कह दूँ सीधी सी बात कि जो फार्मूला कैलकुलेट हो रहा है उसमें अगर आपको हाफ मिस्टेक को किसी ने वेबसाइट पे फुल मिस्टेक में कन्वर्ट कर दिया, किसमें, फुल मिस्टेक में आपको कन्वर्ट कर दिया, तो आपका स्कोर बन रहा है 30 वर्ड पर मिनट, तो आपका स्कोर कितना बनेगा, 28-25 बनेगा। कैसे, क्योंकि आपको फार्मूला पता है, यहाँ नंबर ऑफ वर्ड है और यहाँ नंबर ऑफ नेट मिस्टेक गुना 10 है। यानी मैं कह दूँ कि पहले आपके एक्चुअल एरर 19 थे, उसमें से 15 आपके इग्नोर हो जाते, 4 बनता, लेकिन अगर हाफ और फुल मिस्टेक के कारण से एक कम ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं कर रहा हूँ, एक कम ज़्यादा हो रहा है, यानी यहाँ 20 हो रहा है और यहाँ से आपका एरर 15 काउंट हो जाएगा, तो यहाँ पे आपके 5 बनेंगे। तो यहाँ पे क्या होता, जब यहाँ पे नंबर ऑफ मिस्टेक गुना 10 होगा तो यहाँ पे आपके 40 होते और यहाँ पे 10 से गुना करेंगे तो 50 हो जाएंगे। यानी आपकी जो फाइनल, मान लीजिए कि आपने 350 किया था, टोटल टाइप किया था, और पहले करते तो 40 डिवाइडेड बाई 10 होता, यानी आपको 310 डिवाइडेड बाई 10 यानी 31 वर्ड पर मिनट होता आपका। लेकिन जब यहाँ पे 50 हो जाएगा तो 300 डिवाइडेड बाई 10 यानी 30 वर्ड पर मिनट आपका हो जाएगा। अगर गलती से एक मिस्टेक के जगह पे एक और कर दिया, यानी 2 हाफ मिस्टेक को आपके फुल मिस्टेक 2 मान लिया, 21 हो गए, 15 माइनस कर देंगे तो आपका 21 हो जाएगा, यानी 6 हो जाएगा। और यही जो आपने यहाँ फार्मूला देखा, 5 गुना 10 गुना 6 गुना 10 हो जाता, 60 हो जाता। आपने 350 वर्ड टाइप किया, माइनस 60 करते, और यहाँ से अगर इसको घटा के 290 होता और 290 डिवाइडेड बाई 10 होता, 29 वर्ड पर मिनट हो जाता। यानी अभी भी सोशल मीडिया पे कोई कॉन्फिडेंस है तो रखे रहिए, लेकिन बेसिक कंसेप्ट आपका है कि टाइपिंग अच्छा से कीजिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। थैंक यू, धन्यवाद।